केक डेकोरेशन है ना, मैंने बहुत पहले एक प्रोफेशनल शेफ को बनाते हुए देखा था। तब से ना ये केक डिज़ाइन मेरे दिमाग पर थी कि मैं भी ट्राई करूंगी, शेफ जैसे बनने की कोशिश करूंगी। तो ये मेरा 1 kg पाइनएप्पल केक का ऑर्डर था, तो मैंने इसी केक पर ना इस डिज़ाइन को ट्राई किया। और आप में से कई लोग पूछ रहे थे दीदी आपने फिर क्यूब केक की स्टोरी नहीं बताई। तो 22, 23, 24 3 दिन ना लगातार मेरे घर में सेलिब्रेशन ही होते रह गए। फिर काफ़ी सारे केक के ऑर्डर्स भी थे। 22 को मेरे भाई का बर्थडे था, 23 को मेरे 1 मिलियन हो गए, 24 को मेरे भतीजे का बर्थडे था। तो बहुत सारे केक बनाने पड़ गए। मेरे पास जो फ़ोन है ना उसमें स्टोरेज प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। जब मैं लगातार इतने सारे वीडियो शूट कर लेती हूँ ना तो वो बहुत हैंग करने लग जाता है। सबसे पहले मैं एक अच्छा फ़ोन लूँगी और फिर विद फेस मैं वीडियोस कब से बनाना